लेट्स फाइंड आउट बर्गर किंग का क्रिस्पी चिकन बर्गर या केएफसी का क्रिस्पी चिकन बर्गर, दोनों में से कौन सा बेटर है। बर्गर किंग का बन सॉफ्ट है और ज़्यादा कुछ नहीं, अनियन, प्लेन मेयो एंड एक क्रिस्पी चिकन का पैटी था। इसका टेस्ट सेफ है, स्पाइस भी नहीं है एंड थोड़ा प्लेन बर्गर है। बट इन केएफसी आई डोंट नो व्हाई इनका बर्गर ओवल शेप में है, बट क्वालिटी में भी कोई कमी नहीं था। इनका बन भी बहुत सॉफ्ट था, अनियन, स्पाइसी मेयो एंड एक हॉट एंड क्रिस्पी चिकन था। इसके एक बाइट में ही फुल सेटिस्फैक्शन, बर्गर फुल जूसी एंड स्पाइसी था। इसको ख़त्म करने के बाद बर्गर को थोड़ा अपने अकॉर्डिंग बनाया, फ्राइज़ एंड केचप डाल के, फिर क्या मस्त टेस्ट आ रहा था। इसके बाद थोड़ा शॉपिंग की क्योंकि क्लासेस स्टार्ट होने वाले थे एंड फिर घर निकल गए हम लोग।